हेलो दोस्तों, आज हम हेड कैसे फिटिंग करेंगे ये बताते हैं आपको। वैगन आर K10 है ये मारुति का। देखिए हेड गैस के लिए नया MGP का ओरिजिनल। कोई भी सामान डालिए भाई, इसमें सब में ओरिजिनल ही डालिए। इंजन क्या होता था, पूरा नॉकिंग करता था, AC में बंद हो जाता था। पूरा वीडियो बताएंगे आपको, स्टार्ट करके भी बताएंगे गाड़ी कैसे। ये देखिए मेरा हेड है ये, जिसका वाल गाइड ये सब नया डाला हुआ है। इसका लेट वर्क पूरा हो चुका है। देखिए सब हेड भी फेस किया हुआ है। चलिए इसको मैं फिटिंग कर लेता हूँ। देखिए मैंने फिटिंग कर लिया हेड। जो नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेलकम का बटन दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मेरा हेड फिटिंग मतलब हो चुका। अब आइए टाइमिंग के साइड चलते हैं। टाइमिंग कैसे फिटिंग करते हैं, टाइमिंग कैसे सेट करते हैं बताते हैं आपको। देखिए जो ओरिजिनल चेन रहता है उसमें 3 निशान दिया होता है, मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो इसमें भी निशान आता है, ये देखिए 1 2, ये 2 ब्लैक कलर का निशान, एक नीचे निशान आता है जो नीचे साइड को रखना होता है। ये 2 निशान है जो ऊपर केम साहब के। देखिए ये चेन है, एक निशान ये आता है, दूसरा इधर आता है और तीसरा देखिए तीसरा यहाँ पे है। ठीक है, इस तीसरा नीचे वाले निशान पे जाएगा, बाकी दूसरा 2 ऊपर ही लगेगा। ये देखिए चैन मैंने फिटिंग कर दिया हूँ, सेट कर दिया हूँ। देखो निशान, इधर भी निशान आता है पीछे साइड, आगे साइड का भी निशान मैं बता रहा हूँ कहाँ कहाँ आगे साइड निशान आता है। बहुत आराम से आप लोग सेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए ये ऊपर 2 साइड 2 निशान दिया हुआ है, इधर साइड ये ऊपर वाला भी निशान है, वो जो अपना चैन का निशान आता है वो बराबर ही रखना पड़ेगा। और नीचे का भी, नीचे साइड का भी बताते हैं आपको नीचे कहाँ आएगा। देखिए नीचे यहाँ पे आता है और नीचे भी कट उसमें दिया होगा। देखिए ये देखिए आप लोग ये कट दिख रहा है, हाँ ये कट पे रखना पड़ेगा नीचे वाला। और ऊपर तो आपको पता ही चला, देखो ये जो है ना, जो अपना की आता है ना वो निशान दिख रहा है ना, वो वहाँ पे रखना पड़ेगा। और यहाँ पे भी देखो नीचे भी अपना यहाँ पे निशान आता है। देखो ये वो निशान दिख रहा है, वो देखिए वो निशान वो नीचे वहाँ पे रखना पड़ेगा, वो पुल्ली का निशान। और इधर भी ऐसे ही निशान आता है, वो दिख नहीं रहा है लेकिन आता है इधर। दोनों निशान रख के आप आराम से सेट कर सकते हैं। ठीक है, मैंने इसको टाइट कर दिया, अच्छे से पूरा टाइट कर लेने का। फिर देखो ये गैस भी माप लेने का कि कोई वाल जाम तो नहीं हो रहा है। अपना ये केम लगाने के बाद सब चेक कर लेने का घुमा के कि कोई सब फ्री है ना, आराम से आ जा रहा है। अगर कि जाम रहेगा तो भी इंजन नॉकिंग करेगा। देखिए सब फ्री है। ये पहला राउंड में, दूसरा राउंड भी घुमा के आप चेक कर लीजिए क्योंकि अभी पे ये टाइमिंग तीसरे नंबर पे है, 1 नंबर पे, दूसरा राउंड में 1 नंबर पे आएगा। देखिए सब फ्री बता रहा है इसमें। ये अपने माप से ये वाला ये और ये करो, चेक करो बस। अब और घुमा भी मत करो, तुम जो करना चाहते हो। चलो अब हम इसे सब फिटिंग कर लेते हैं।
इतना चीज़ें से फिटिंग कर लेते हैं, फिर आपको मैं सेल मार के बताता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, कमेंट लाइक ज़रूर करिए। चलो भाई मैंने सब फिटिंग कर लिया है, इतना क्या है क्या नहीं, देखो पूरा कंप्लीट मैंने फिटिंग कर लिया। देखो सब फिटिंग हो गया कंप्लीट। आइए अब हम आपको देखो नीचे भी सब फिटिंग हो गया, कुछ बाकी नहीं रखा। सेंट्रोमाइजर रिंग कैसे डालें, वीडियो देखने के लिए आइकन पे क्लिक करें। सब सॉकेट वगैरह वायरिंग वगैरह सब लगा दिया हूँ। एयर फिल्टर लगा देता हूँ, एयर फिल्टर भी लगा दिया हूँ। अब देख लीजिए, अब चलो इसकी आती है चालू करने की बारी। चलो चालू करके देखते हैं क्या होता है। ये देखिए हमारे मीटर में तो पूरी लाइट आ रही है, क्लियरिटी नहीं बता रहा है लेकिन लाइट पूरी कंप्लीट आ रही है। इसको एक दो बार ऑफ ऑन करिए, पहले तुरंत सेल मत मारिए, पहले ऑन ऑफ करिए एक दो बार। देखिए ऑन ऑफ कर लिया मैंने। अब इसके बाद मैं सेल मारता हूँ, देखता हूँ क्या होता है। देखिए एक ही सेल में मेरी गाड़ी चालू हो गई, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई लाइट भी नहीं आ रहा है। मैंने पेट्रोल में चालू करके रखा है, बाकी CNG भी है। चलो बाहर साइड देखते हैं इंजन क्या कह रहा है। चालू है। ये भी देखिए मेरा वो क्या है, ऑयल वगैरह आ रहा है, हेड तक की नहीं आ रहा है वो भी देखना। हाँ ऑयल वगैरह आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इंजन चालू है कंप्लीट, एक सेल में चालू हो गया भाई। हेलो गाइस, जो मेरी वीडियो को लाइक नहीं, जो सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे दूसरा वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कमेंट ज़रूर करिए। थैंक यू।